अस्सलाम वालेकुम प्यारी बहनों और प्यारे भाइयों। आज मैं रेसिपी लेके फरजाना चौधरी यूट्यूब चैनल पे अपने ब्लॉग के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर है और रेसिपी लेके आई है चिकन के कबाब। तो ये सारी चीज़ें मैं रेडी कर रही हूँ, तो चलो स्टार्ट करते हैं अपनी रेसिपी। तो मेरी प्यारी बहनों, ये है मेरे पास चिकन तकरीबन 3 पाव है। 3 पाव के आसपास चिकन है। और ये है मेरे पास थोड़े से मटर, 2 से 3 चम्मच मटर है, ये भी मैं ऐड कर देती हूँ। और ये है इसके स्पाइसेस कुछ इस तरह के हैं। ये है 2 से 3 ग्रीन मिर्चें, ये है हरा फूकों वाला लहसुन, इससे फ्लेवर बहुत अच्छा आता है, बहुत मज़े के बनते हैं। एक है टमाटर और एक ही है प्याज, इनको भी मैं ऐड कर दूँगी। और ये है रेड मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर और लहसुन पाउडर, और ये है दड़ा मिर्च, साल्ट, अजवाइन, और ये है कॉर्नफ्लावर, और ये है चाट मसाला। ये सारे मसाले भी मैं इसी में ऐड कर दूंगी। और ये मसाले भी मैं 1 बाय 1 सारे इसमें ऐड कर दूंगी। सारे ऐड कर दिए। अब इसको देते हैं कवर देते हैं, बंद करते हैं और इसका बना लेते हैं बड़ा अच्छा सा बैटर। तो देखते हैं। हाँ जी, देखेंगे माशाल्लाह कीमा तो बहुत अच्छा बड़ा फाइन सा बन गया है। अब मैं इसको इस बाउल में ट्रांसफ़र करती हूँ। 2 चम्मच इसमें ऑयल के मिक्स कर लेंगे। ऑयल बड़े मुक्की गया है। 2 चम्मच हमने इसमें ऑयल के मिक्स कर लिया। अब हम हाथों की मदद से इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद फिर हम इसकी बनाते हैं कबाब जिस तरह के वो नहीं होते टिक्कियाँ वाले कबाब, तवे पे फ्राई करने वाले, फ्राई पैन में, वो वाले बनाएंगे। ठीक है। और बड़े मज़े के, बड़े अच्छे, बड़े ही बढ़िया। तो आप सब्सक्राइब करना मत भूलें, लाइक शेयर और कमेंट में ज़रूर बताया करें आपको रेसिपी कैसी लगती है। बस मैंने अब इसको ना 1 घंटे के लिए ना फ्रिज में रख देना है कवर करके। तो मिलते हैं 1 घंटे के बाद। प्यारी बहनों और प्यारे भाइयों, ये 2 घंटे पहले जो था मैंने रेडी किया था ना कबाबों के लिए कीमा, अब मैंने वो फ्रिज से निकाला है। 2 घंटे से तकरीबन 2 घंटे के आसपास टाइम हो चुका है। अब मैं इसके कबाब बनाऊंगी तवे के ऊपर, बड़े अच्छे करके, बड़े मज़े के करके, और इनकी शेप भी मैं बहुत ज़्यादा खूबसूरत बनाऊंगी। तो चले स्टार्ट करते हैं इनकी शेप बनाना कबाबों की। इस तरह की हम ब्यूटीफुल सी प्यारी सी शेप बनाएंगे। और सारे कबाब हम पहले सारे कबाबों की शेप बना के रख लेंगे और फिर बाद में हम इनको फ्राई करेंगे ऐसे ज़बरदस्त सी। ये भी कीमा गिर गया है। और मुझे तो ख्याल आया कि कहीं हमारी गैस ही ना बंद हो जाए। साथ साथ हम कबाबों की शेप बनाते हैं और साथ साथ ही हम इनको फ्राई कर लेते हैं। गैस चली गई तो फिर हमको स्यापा पड़ जाएगा और काम भी नहीं होगा। ठीक हो गया। तो चलें तवा रखते हैं चूल्हे के ऊपर। तवा चूल्हे पर रख दिया है, गैस मैंने ऑन कर दी है। तवे को मैं अच्छे से साफ कर लेती हूँ और डालते हैं इसके ऊपर ऑयल। ऑयल मेरे पास इधर पड़ा हुआ है कढ़ाई में, मैं यही ऑयल यूज़ करूँगी। ठीक हो गया। बिस्मिल्लाहिर्रहमान। और मुझे सबसे अच्छी बात ये कबाबों की, चिकन के कबाबों की पता क्या लगती है कि चिकन के कबाबों की सबसे अच्छी बात ये लगती है कि इनमें ज़्यादा ऑयल या ज़्यादा घी ये यूज़ नहीं होता। ठीक हो गया। तवा हमारा गर्म हो गया है, ऑयल हम ऊपर उंडेल दिया है और कबाब हम 1 बाय 1 करके बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, और इनकी शेप ना ख़राब हो। ठीक हो गया। शेप इनकी मैंने बहुत अच्छी बनाई है, जैसे कि पत्तियाँ होती हैं, पत्तियाँ। ठीक हो गया। और इनको अब मैं अच्छी तरह से करती हूँ फ्राई, बड़े सोने करके।
हम इनको एक साइड से तकरीबन 3 मिनट पकाएंगे, दूसरी साइड से फिर हम इसको 3 मिनट पकाएंगे। एक साइड से हमारे कबाब बन गए हैं, इनके कलर से मुझे पता चल रहा है। देखें जी इनका माशाल्लाह कलर कितना ही सोना निकलिया, कलर कितना ही सोना रंग निकलिया माशाल्लाह माशाल्लाह। आप ये वाले कबाब ज़रूर बनाएं और बना के तो मुझे कमेंट में बताएं आपके कबाब कैसे बने। मेरे कबाब तो माशाल्लाह माशाल्लाह बहुत ही अच्छे बने हैं, बड़े खस्ता, बड़े मज़े के, बड़े ही क्रिस्पी, यानी कि ऊपर से क्रिस्पी और अंदर से बिल्कुल जूसी कबाब बने हैं, बहुत मज़े के। आप भी बनाना इनको हरी चटनी के साथ, केचप के साथ, मायनीज़ के साथ, जैसे जैसे आपका माइंड है, जैसे जैसे आपका दिल करता है आप इनको एंजॉय कर सकते हैं। इनको मैं ऐसे साथ साथ कर दूँगी, तवे के ऊपर मैं और ज़्यादा जगह बना लूँगी और जो जो मेरे पास कबाब हैं इनको भी मैं साथ ही फ्राई कर लूँगी। और साथ ही हम दूसरे जो कि हमने बाद में कबाब बना के रखे थे उनको भी हम अब चेंज कर लेते हैं, उनकी भी साइड चेंज कर लेते हैं और उनको पकने के लिए मज़ीद रख लेते हैं। और साथ साथ मैं अपनी बहनों को, अपने प्यारे भाइयों को साथ साथ मैं काइंडली ये भी कहूँगी कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, फॉलो ज़रूर करें, बेल आइकन के बटन को ऑन कर दें ताकि मेरी नई आने वाली जितनी भी सारी हैं ना वीडियो या मेरी कुकिंग चैनल आप तक पहुंच सके। ये जो सी मैं ये बना रही हूँ ना कबाब, ये फटाफट से बनने वाले हैं। रमज़ान शरीफ की आमद है अल्हम्दुलिल्लाह, तो आप ये कीमा बना के सारी चीज़ें मिक्स करके बना के 1 हफ़्ते के लिए स्टोर कर सकते हैं कीमे को। और कीमा बनाने के बाद अगर हम ये कबाब बना लेते हैं और इनको हम फ्रीज़ कर देते हैं तो ये हमारे 2 माह से 2.5 माह तक चल जाते हैं। और जैसे कि फटाफट से घर में कोई मेहमान आ जाए तो फटाफट से निकालें और फ्राई करें और चाय के साथ पेश कर दें उनको, तो वो भी मेहमान खुश हो जाएंगे और आपको वाह भी मिलेगी, दाद भी आपको वसूल होगी और आप खुश हो जाएंगे, मेहमान खुश हो जाएंगे। तो ज़रूर इस तरह की रेसिपी ट्राई कीजिएगा। ज़बरदस्त सी रेसिपी है, छोटी सी रेसिपी है, फटाफट से बन जाने वाली और यमी और मज़ेदार इतनी है कि बस बंदा खाने वाला उंगलियां चाटता रह जाए और बार बार फरमाइश भी करे। और जैसे ही बार बार फरमाइश हो तो आप बार बार बना के दें ताकि आपकी कुकिंग की तारीफ़ और ज़्यादा हो और आपको और ज़्यादा से ज़्यादा सक्सेस मिले, आपको ज़्यादा से ज़्यादा मशहूरी मिले और आपका ज़्यादा से ज़्यादा आपके तारीफ़ें हों। ठीक हो गया। और ये माशाल्लाह से हमारे कबाब देख लें, ये इस दूसरी साइड से भी बड़ा खूबसूरत हो गया है। और मैंने इसमें कोई नहीं अपने बर्तन के अंदर यानी कि प्लेट के अंदर मैंने कोई नहीं वो डाला जो सा होता है टिश्यू पेपर या ब्राउन पेपर या बटर पेपर, डायरेक्ट ही मैं इनमें रख रही हूँ। मेरे बटर पेपर, ब्राउन पेपर सारे ही मार्केट से मंगवाने वाले हैं। हमारे क्रिस्पी से मज़ेदार से कबाब बन कर के तैयार हो गए हैं और अब हम इनको प्लेट में सर्व करते हैं और आपको दिखाते हैं। और अब आपका ये है फ़र्ज़ बनता है कि आप सब्सक्राइब ज़रूर करें, फॉलो ज़रूर करें और बेल आइकन के बटन को प्रेस कर दें ताकि मेरी हौसला अफजाई हो और मैं इससे भी ज़्यादा अच्छी आपके लिए और रेसिपी रमज़ान शरीफ के लिए बनाऊँ। तो ये देखें माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह कितनी खूबसूरत हैं, कितने मज़े के हैं, कितने ही सॉफ्ट हैं। अभी मैं आपको ये खा के भी बताती हूँ, यानी कि तोड़ के भी बताती हूँ। ऊपर से जितने क्रिस्पी हैं, अंदर से बहुत ही जूसी बने हैं हमारे कबाब। चिकन कबाब हमारे पत्ती चिकन कबाब, ये देखें ना इनकी शेप मैंने बिल्कुल जैसे दरख्तों की पत्तियाँ होती हैं ना वैसे की बनाई है। ये भी देखें माशाल्लाह बहुत खूबसूरत बनी है, कलर बहुत कलरफुल आया है। और ये भी मैं इसमें फरजाना चौधरी का यूट्यूब चैनल पे आज का यही ब्लॉग है। फरजाना चौधरी को सब्सक्राइब कीजिए, फॉलो कीजिए
बेल आइकन के बटन को प्रेस कर दिए। चूल्हा मैंने बंद कर दिया है। मैं इसको एंजॉय करूँगी केचप के साथ, हरी चटनी के साथ। आप अपनी मर्ज़ी की चटनी बनाइए। आप इसको इमली आलू बुखारे की चटनी के साथ एंजॉय कर सकते हैं, धनिया पुदीने की चटनी के साथ, और मेरे पास केचप है, मैं उसके साथ एंजॉय करूँगी। आज का यही ब्लॉग था, दुआ में याद रखिएगा और ज़रूर सब्सक्राइब फॉलो करना मत भूलिएगा। इसी के साथ फरजाना चौधरी को दें इजाज़त। अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम।